नमस्कार, जेके फैक्ट में आपका स्वागत है। मैं हूं वीरेंद्र शर्मा। श्रीनगर के कमरवारी इलाके में आज सुबह संदिग्ध परिस्थितियों में गोली चलने की आवाज़ आई, जिसके बाद सुरक्षा बलों ने पुलिस के साथ तलाशी अभियान चलाया और इलाके को घेर कर तमाम इलाके की तलाशी ली गई, लेकिन सुरक्षा बलों के हाथ कुछ नहीं लगा। आपको बता दूं कि मध्य कश्मीर के श्रीनगर के कमरवारी इलाके में गुरुवार को गोली चलने जैसी आवाज़ सुनाई देने के बाद सुरक्षा बल की टीम मौके पर पहुंची। श्रीनगर पुलिस ने बताया कि गोली जैसी आवाज़ आने पर पुलिस और सुरक्षा बलों की टीम मौके पर पहुंची है। ये आवाज़ कैसे और कहां से आई, इसका पता लगाया जा रहा है। फिलहाल किसी भी तरह के नुकसान की कोई जानकारी नहीं है। इलाके को घेरकर तलाशी अभियान चलाया जा रहा है और इस बात की जानकारी जुटाने की कोशिश की जा रही है कि ये आवाज़ कहां से आई और यदि गोली चली है तो वो कहां चली। इसके लिए जो तलाशी अभियान है वो लगातार जारी है।